जब जब दर्द का बादल छाया, जब गम का साया लहराया, जब आंसू पलकों तक आया, जब ये तन्हा दिल घबराया, हमने दिल को ये समझाया, दिल आखिर तू क्यों रोता है, दुनिया में यूं ही होता है। ये जो गहरे सन्नाटे हैं, वक्त ने सबको ही बांटे हैं। थोड़ा गम है सबका किस्सा, थोड़ी धूप है सबका हिस्सा। आग तेरी बेकार ही नम है, हर पल एक नया मौसम है। क्यों तू ऐसे पल खोता है, दिल आखिर तू क्यों रोता है। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम हमारे पापा खैर अगले नाज़रीन। और ये आपको पीछे हमारा माल गोदाम नज़र आ रहा है। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो वो सर्वाइव्ड ये एडिट हो चुकी है। चल चलिए दुनिया दी उस नुकरे जिथे बंदा ना बंदे दी जात होवे। ये बस 2 गज ज़मीन का टुकड़ा है जहाँ पे मुझे फिट होना है। हर दिन होवे साडा ईद वर्गा, हर रात साडी शब रात होवे। चल चलिए दुनिया दे उस नुकरे। मुझे ना हमारे से थोड़ा पीछे मरीज़ से थोड़ा आगे कामोटी के पास करके है मेन जीटी रोड पे शिनवारी रेस्टोरेंट है। इनके हमने चिकन कढ़ाई लगवाई है और चिकन कढ़ाई का जो स्वैग है वो देखने में बड़ा मज़े का है और खाने में भी ट्राई करके देखते हैं। नाज़रीन मज़ेदार, इसका टेस्ट आपको आउट ऑफ 10 यहाँ पे लिखा नज़र आ जाएगा, बट दैट इज़ ऑसम, मज़ेदार है। तो नाज़रीन आपको ये मलाई बोटी भी टेस्ट करके बताते हैं कि ये मलाई बोटी कैसी है। दैट इज़ ऑल्सो टेस्टी, मज़ेदार है। एक यूनिक सा टेस्ट है इनका, अलग सा टेस्ट है। आप भी कभी जीटी रोड से गुजर रहे हो और गुजरांवाला की तरफ जा रहे हो तो हाईली रिकमेंडेड रेस्टोरेंट है शिनवारी रेस्टोरेंट, ये आप लाजमी ट्राई कीजिएगा। ख़वातीन हज़रात, मियाँ जी के होटल की एक शानदार किस्म की चाय। यहाँ वैसे हमने रुकना नहीं था क्योंकि खावा टाप हमने कर लिया। यहाँ की वैसे दाल बड़ी फेमस होती है, वो हम ट्राई नहीं कर सकते क्योंकि खाना हम खा चुके हैं बहुत अच्छे हुए हैं। और यहाँ पे सिर्फ हमने एक हाज़री देने के लिए रुके हैं क्योंकि ये पाकिस्तान का एक बड़ा मशहूर रेस्टोरेंट है। और मैं कसानी है तो यार चोशा मुश्तगा हयालयत कुदोमी सोबु बेगा गोस्तगा तो बेमनान बुत्तगे मंबेतरान बुत्तगा। और मैं कसानी है तो यार चोशा मुश्तगा हयालयत कुदोमी सोबु बेगा गोस्तगा तो बेमनान बुत्तगे। हेलमेट पहनना बहुत ज़रूरी है। कानून की जो है पासदारी करें, कानून के जो मतलब जो भी रूल्स एंड रेगुलेशन उनको फॉलो करें और कोविड-19 के दौरान अब मास्क वगैरह पहने और एहतियाती तदबीर को लाजमी अपनाएं। तो नाज़रीन के नाम में सफ़र का यहाँ से दोबारा करते हैं आगाज़। आपको मिलेंगे इंशाल्लाह मुज़फ़्फ़राबाद में, वहाँ पे पियेंगे चाय शाय, ये वो लटरम पतरम और जुम्मा शुम्मा प्लान गाना, फिर वहाँ से हम सफ़र का करेंगे दोबारा आगाज़। स्टे ट्यून्ड, स्टे विद अस फॉर सम मोर एडवेंचर, क्योंकि बहुत ज़्यादा एडवेंचर अभी आगे आ रहा है। कहीं मत जाइएगा, यहीं पर रहिएगा। सिट टाइट, सी यू। दौलते अबर कने और मैं कसानी है। तो ख़वातीन हज़रात, ऑन आवर वे टू मुज़फ़्फ़राबाद कश्मीर एंड वी आर हियर इन केपीके में मौजूद है। पीछे जो आपको नज़र आ रहा है ये दरियाए नीलम है। बहुत ही यहाँ पे सुहाना मौसम है और आई एम सन किस्ड, यू नो। विखदा नहीं दिसदा नहीं, क्यों मन विच वसदा नहीं। अग लाउंदी मार मुकाउंदी, नच नच तैनू मनाउंदी, बोलते सही बोलदा नहीं, कन रस घोलते सही, अखा रो रो थक चलियां, लभदा हक गलियां।
फैसलाबाद में एक रेस्टोरेंट है खैबर शनवारी, वहाँ पे हम रुके हैं कुछ दोपहर के रोटी टुकर करने के लिए। और मेरा दिल कर रहा था थोड़ी दाल शाल खाएँ, तो यहाँ पे खैबर शनवारी रेस्टोरेंट है एक मुजफ्फराबाद में, वहाँ से हमने लगवाई है ये दाल माश और दाल चना। उनकी दाल माश मैंने भी टेस्ट किया, अच्छी है, तड़का वगैरह उन्होंने लगाया हुआ है और अदरक और मिर्ची टमाटर वगैरह ये डाल के उन्होंने एक स्वैग सा बनाया हुआ है। अभी मैं इनकी ट्राई करने लगा हूँ दाल चना, वो भी आपको बताता हूँ वो कैसी है। उसको भी इन्होंने ऐसी तड़का वगैरह लगाया हुआ है और मज़ेदार किस्म की इन्होंने बीच में हरी मिर्ची और ये चीज़ें वगैरह डाली हुई हैं। मैं अब उसकी बाइट लेने लगा हूँ। दैट इज़ गुड। दाल चना मुझे दाल माश से ज़्यादा अच्छी लगी है, थोड़ा सा उसमें ना एक लजीजनेस सी फील हो रही है। खैबर शनवारी रेस्टोरेंट है, ये आपको नज़र आ जाएगा मेन मुजफ्फराबाद बाज़ार से थोड़ा सा आगे, जहाँ पे मुजफ्फराबाद का बाज़ार एंड होता है वहाँ पे करके ये है। तो यू कुड ट्राई इट, यू कुड गिव इट अ ट्राई। ख़वातीन और हज़रात, ये जो आपको पीछे नज़र आ रहा है ये है नीलम जेलम, जो दो दरिया हैं वो आपस में मिलते हैं और उसके ऊपर इन्होंने कोई चुमला का जो भी इसके ऊपर मैं रिसर्च कर छोड़ूंगा, मैं आपको बता दूंगा बाद में, वॉइस ओवर लगा दूंगा। बेसिकली नीलम जेलम प्रोजेक्ट पता नहीं क्या है, मैं इसके मुँह से सुन रहा हूँ, मुझे कुछ नहीं पता। ये पीछे कोई डैम टाइप का सिस्टम था, इन्होंने माहौल छोल का बनाया हुआ, पानी पूरी गिर रहा है। और हाँ तो ख़वातीन हज़रात, अभी टाइम हो रहा है तकरीबन 7:30 बजे का और मैं मौजूद हूँ 8 मुकाम, जो कि आज़ाद कश्मीर का एक इलाका है। यहाँ पे ठंड बहुत ही बनाशा किस्म की हो रही है और बाइक अभी हमने पार किया, कुछ खाने पीने के लिए रुके हैं, कुछ हमने साथ और सामान भी पकड़ा जो हम कैंप में जाके अपने लिए बनाएंगे और सुबह को बनाएंगे। नाज़रीन, वी द हेल्थ कॉन्शियस, दिस इज़ नॉट गुड फॉर हेल्थ। हरी मिर्चियाँ और हर चीज़ मसाले बिल्कुल एक बहुत ही ना एक क्या कहते हैं उसे बैलेंस्ड वे में उन्होंने डाले हुए हैं और बहुत ही मज़ा करवा रहे हैं। दैट इज़ रियली ऑसम, क्या बात है। अल मदीना होटल लोकेटेड एट 8 मुकाम, आज़ाद जम्मू कश्मीर। आप लोग कभी भी यहाँ से गुजर रहे हों और खाने का कुछ दिल करे, दिस इज़ हाईली रिकमेंडेड। यहाँ पे आप रुक सकते हैं, यहाँ पे आप खाना खुना खा सकते हैं और the taste is awesome, the taste is fantastic. मनारा दपी जुस्ते हम न को दोस्त, दपी जुस्ते हम न को दोस्त। और फुल पैक होके भी हम निकल रहे हैं 8 मुकाम से towards our next destination. Let's see what it is and where we go. Stay tuned. And one thing is promised, that hell of adventure is coming. Stay with us, stay connected. बकायदा एक अच्छा सा हथौड़ी रखो साथ, छोटी सी। अभी ये आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सबसे पहले आप पतीली ले, मज़ा आ रहा है तो लेते बर्फ के ये अंडोनुमा से ढेले। नाज़रीन हैं तो ये उबले हुए अंडे, लेकिन इसके तो ठंडे हो गए ना, तो ये लग रहे हैं कि बर्फ़ के ढेले हैं। और साथ नाज़रीन ये नान खिताई लूका, हर चीज़ में ना एक वैल्यू ऐड हो जाती है। ये जो ठंड है, पहाड़ों के दरमियान कैंप लगा के ये जो खाबा टाबा हम कर रहे हैं ना, ये एक ऐसी वैल्यू ऐड करता है खाने की चीज़ में कि वो वैल्यू आपको कहीं और फील नहीं होती। कुत्ता करीब आ रहा है नाज़रीन, मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। वैसे तो मैंने वैक्सीनेशन कराई हुई है, लेकिन खून ही निकल रहा है। तो नाज़रीन किराम, खाना खुना खाने के बाद, चाय शाय पीने के बाद हम इस तरह इस स्लीपिंग बैग के अंदर एक लाश की तरह सोने लगे हैं। तो आपको सुबह मिलते हैं
कुछ मज़ीद खबरों के साथ। कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। स्टे ट्यून, स्टे विद अस, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। आपको अपना स्टूडियो टूर करवाएं। नाज़रीन, गंद को इग्नोर कीजिएगा। और ये हमारा यो मॉल सिस्टम था और यहाँ पे हमने रात गुजारी है। अपर नीलम वैली में हमने एक छोटे से कैंप किया और हमें सिर्फ 3 दिन की छुट्टी मिली थी और हम बाइक पे उड़ते उड़ते यहाँ आ गए कुछ एडवेंचर करने के लिए, लाइफ में थ्रिल ऐड करने के लिए। ख्वातीन हज़रात, थोड़ा सा थ्रिल और रहता है, वो हम आहिस्ता से आगे से और ऐड करेंगे। तो हमारे साथ आपने रहना, मैं आपको बता रहा हूँ कि यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा एडवेंचर मिलने वाला है। यहाँ पे अभी आपने सिट टाइट, अभी वीडियो बंद नहीं करनी, आगे तक देखनी है, आगे थोड़ा सा और थ्रिल मिलने वाला है। स्टे विद अस, स्टे कनेक्टेड, सी यू सून। ख्वातीन हज़रात, ये जो आपको पीछे नज़र आ रहा है, इस दरिया नीलम के उस पार इंडिया लगता है। अभी हम आ रहे हैं अपर नीलम से कैंप करके और ये ब्रेथ टेकिंग मोमेंट ने मुझे रोक लिया। ये हमारे साथ हमारे ड्राइवर हजूर हैं, ये हमें रोका है। बिखरा है दिल, टूटा हुआ मंजिल पता नहीं, ठहरा है सब, रुका हुआ मकसद पता नहीं। चल पड़े दिल कहे ये, खुद को ढूंढे कहे दिल, कौन हूँ आवाज गूंजे, जाना कहाँ है कहे दिल। राही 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 चल राही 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 पुकारे तुझे राहें तेरी हो, राह पे दिल की हम चलिए। ख्वातीन हज़रात, ग्रुप के तमाम लड़के आपको सलाम कह रहे हैं। हम भी कर रहे हैं। कैमरे में देख के हाथ हिला दें, कैमरे में देख के मजाक हिला दें, आपके साथ हाथ हुआ है। ये प्री प्लान मजाक था। अगर फॉलो मी इंस्टाग्राम। या मैं हैंडल नीचे डाल दूंगा। लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करना ना भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। मैं मौजूद हूँ रत्ती गली लेक पे, पतों की से सालम होंडा चला के 125 रत्ती गली लेक पहुँचना, कश्मीर। इधर आप हिल टास्क फॉर मी, मुझे सोचने में तो लग रहा था कि नहीं हो पाएगा, लेकिन इंसान जिस चीज़ की ख्वाहिश कर ले, जिस चीज़ के लिए मेहनत करे, इंसान के लिए वही कुछ है। मैंने इसके लिए मेहनत की एंड हियर आई एम, दिस इज द रत्ती गली लेक। पिघले नीलम सा बहता हुआ ये समा, नीली नीली सी खामोशियां, न कहीं है जमीन न कहीं आसमां, सरसराती हुई टहनियां, पत्तियां कह रही हैं कि बस एक तुम हो यहां, सिर्फ मैं हूं, मेरी सांसें हैं और मेरी धड़कनें, ऐसी गहराइयां, ऐसी तन्हाइयां, और मैं, सिर्फ मैं। अपने होने पे मुझको यकीन आ गया।